किसी ने बहुत खूब कहा है कि बहुत पुरानी होते हुए भी बेहिसाब होती जा रही है, बहुत पुरानी होते हुए भी बहुत खास होती जा रही है मोहब्बत, बहुत बेशर्म है जनाब, बेहिसाब होती जा रही है। शुक्रिया। जो आज की जो मेरी कहानी है, आप हम सब ने देखा है कि काफ़ी सारी YouTube पे वीडियोस आती रहती हैं, हम काफ़ी अपने दोस्तों को देखते हैं कि ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी, मतलब वैसा। पर ये जो कहानी है, मैं इसमें इंतकाम की बात नहीं कहूँगा, क्योंकि ये मेरा मानना है कि अगर मोहब्बत सच्ची है, अगर आपकी मोहब्बत में कोई दम है, तो आप उसकी खुशी में खुश रहेंगे, आप उसकी खुशी के लिए सब कर जाएंगे। तो मेरी कहानी का नाम है कि इंतजार रहेगा मुझे, बस तुम ही से प्यार रहेगा मुझे। कोशिश कीजिएगा कि अपनी मोहब्बत को याद करने की, कि जब ये सब आप हम सबकी जिंदगी में होता है तो कैसा होता है। तो मैंने लिखा है कि इंतजार रहेगा मुझे, बस तुम ही से प्यार रहेगा मुझे, वो तुम्हारा शर्माते हुए पलकों का झुक जाना, वो तुम्हारा मुस्कुराते हुए अपने बाएं हाथ से बालों को पीछे लेके जाना, वो तुम्हारा शर्माते हुए तुम्हारे दोनों लफ्जों का चुप हो जाना, और मुझे देखकर तुम्हारा चुपके से कहीं भाग जाना, वो तुम्हारे साथ बिताया हुआ हर लम्हा याद रहेगा मुझे, और हाँ इंतजार रहेगा मुझे, बस तुम ही से प्यार रहेगा मुझे। वो मुझे चुपके से काफी देर तक देखना, फिर वही पुरानी सारी फोटोज को अपने फोन में सेव कर उन पर अपनी आंखें सेकना, वो अक्सर बातों ही बातों में मुझे प्यार का एहसास याद दिला देना, और मेरा कुछ पूछना हो तो तुम्हारा कुछ जवाब ना देना, वो तुम्हारा मेरा साथ में चांद तारे गिनना याद रहेगा मुझे, और इंतजार रहेगा मुझे, बस तुम ही से प्यार रहेगा मुझे। शुक्रिया। वो व्हाट्सएप पे नॉर्मल चैट से फेवरेट बन जाना, देखते ही देखते मेरे दिल का खूबसूरत सा सीक्रेट बन जाना, वो तुम्हारा मेरी तरफ आना तो मेरे दिल की हार्ट बीट का बढ़ जाना, वो तुम्हारे मेरे दिल में एक छोटी सी सीट का बन जाना, और वो हाँ वो इनडायरेक्ट प्रपोजल भी याद रहेगा मुझे, और इंतजार रहेगा मुझे, बस तुम ही से प्यार रहेगा मुझे। वो महीनों ना मिलना फिर भी तुम्हारा उतना ही प्यार जताना, फिर बस एक हग देकर सारे गुस्से को भुला जाना, वो तुम्हारा महीनों ना मिलना फिर भी तुम्हारा उतना ही प्यार जताना, फिर एक हग देकर सारे गुस्से को भुला जाना, फिर घंटों मेरी आंखों में आके डालकर तुम्हारा वक्त बिताना, और फिर चुपके से आकर मेरी बाहों में सो जाना, तुम्हारा मुझे प्यार से सहलाना याद रहेगा मुझे, इंतजार रहेगा मुझे, बस तुम ही से प्यार रहेगा। पर अब ना जाने तुम हो कहां खो गई, तुम्हारे इंतजार में मेरी आंखें आज भी हैं रो रही, फेसबुक इंस्टा स्नैपचैट व्हाट्सएप हर जगह ब्लॉक हो चुका हूं, लगता है मॉडर्न जमाने का देवदास हो चुका हूं, फेसबुक इंस्टा स्नैपचैट व्हाट्सएप हर जगह ब्लॉक हो चुका हूं, लगता है मॉडर्न जमाने का देवदास हो चुका हूं, वो तुम्हारे बालों का रंग काला नहीं हल्का सा भूरा है ये याद है मुझे, तुम्हारे कान के पीछे नीचे हल्का सा तिल है वो याद है मुझे, तुम्हारी जब हस्ती थी तुम्हारे दांतों के पीछे के तीसरे दांत के पीछे का चौथा दांत हल्का सा टेढ़ा है ये याद है मुझे, तुम्हारा हंसते हुए तुम्हारा चाइनीज बन जाना याद है मुझे, तुम्हारी आंखों का रंग काला नहीं भूरा याद है मुझे, तुम्हारे जिस्म की वो खुशबू याद है मुझे, तुम्हारे रूह का वो परिंदा याद रहेगा मुझे, और जो तुम्हारा हर वक्त ये कहना अनमोल यू आर सचिन एस याद रहेगा मुझे, इंतजार रहेगा मुझे, बस तुम ही से प्यार रहेगा मुझे। मैं जानता हूं मैं तुझे कभी अपना नहीं बना पाऊंगा, मैं जानता हूं अब मैं तुझे कभी अपना नहीं बना पाऊंगा, पर हर वक्त हर जिंदगी मैं सिर्फ यही कहता जाऊंगा, इंतजार कल भी था इंतजार आज भी है, और इंतजार हमेशा रहेगा मुझे, बस और बस सिर्फ और सिर्फ तुझी से प्यार रहेगा मुझे, सिर्फ तुझी से प्यार रहेगा मुझे। एंड में मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा, जब वो गई छोड़कर तो उसने कहा कि मुझे याद मत करना, मुझे कोई और मिल चुका है,
क्योंकि उसके हिसाब से उसे मेरी इश्क का कभी मंजर ना मिला, शायद मैं ही बेचारा था जिसे जिसका इश्क उसे कभी बंजर ना मिला। उसे के वो अक्सर मुझे कहा करती थी कि मुझे तुम्हारी बातें समझ नहीं आया करती, तुम कब से क्या कह जाया करते हो, उसे समझने में बड़ी दिक्कत होती है। तो उसको सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा, और बाहर बैठे सभी मोहब्बत के आशिकों को सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि मेरे हर लव्ज हर पन्ने में तुम उतनी ही गहराई पाओगे, मेरे हर लव्ज हर पन्ने में तुम उतनी ही गहराई पाओगे, क्योंकि एक रात में खत्म हो जाऊं वो किताब नहीं। शुक्रिया।